हेलो दोस्तों, मेरा नाम है राज और आपको राज इलेक्ट्रॉनिक्स एक्सपेरिमेंट यूट्यूब चैनल में स्वागत है। दोस्तों आज हम बनाने वाले हैं एक सोल्डरिंग आयरन। दोस्तों इस सोल्डरिंग आयरन को बनाने के लिए हमको पहले ले लेना पड़ेगा एक सोल्डरिंग एलिमेंट। ये मुझे मार्केट में 30 रुपये का मिला है दोस्तों। और एक चाहिए सोल्डरिंग बीट, ये मुझे 35 रुपये का मिला है दोस्तों मार्केट में। और आपको चाहिए एक प्लाक, इसका दाम है 10 रुपया। और मैंने करीब 2 मीटर के लगभग कुछ वायर ले लिया है। और दोस्तों हैंडल के लिए, सोल्डरिंग के जो हैंडल होगा ना, उसके लिए मैंने एक बांस का टुकड़ा कट कर लिया है, आप देख सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों हम वीडियो को शुरू करते हैं। इसको रखते हैं साइड में। दोस्तों हमको एक एलिमेंट ले लेना पड़ेगा और इसको देख सकते हैं एलिमेंट को दोस्तों। तो दोस्तों इस एलिमेंट पे हमको वायर सोल्डरिंग कर लेना पड़ेगा। तो दोस्तों इसको हम थोड़ी सी कट करेंगे इधर, मेरा मतलब है मैं इसको इधर सोल्डरिंग करेंगे। दोस्तों हम इसको फटाफट सोल्डरिंग कर लेते हैं। 1, 2, 3, 4. तो दोस्तों आप देख सकते हैं हम इसको सोल्ड कर लिया है, अब देख सकते हैं दोस्तों। दोस्तों अब हम इसको बांस का टुकड़े के अंदर हम इसको डालेंगे। दोस्तों डालने से पहले हम इसको थोड़ी ब्लैक टेप की मदद से ढक लेंगे। दोस्तों हम इसको ब्लैक टेप की मदद से ढक लिया है। अब इसको हम इसके अंदर दे देते हैं।
अब दोस्तों इस वायर के उल्टे साइड में हमें इस प्लग को लगा लेंगे। 1, 2, 3, 4. अगर दोस्तों आप मेरे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक कर देना। दोस्तों हमारा सोल्डरिंग आयरन अब बन के तैयार हो चुका है और यहाँ पर हमको ये जो बीट है हमको यहाँ पर लगा लेना पड़ेगा दोस्तों। और एक बात यहाँ पर दोस्तों, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो छेद है ना, इस होल के द्वारा हमको इस लकड़ी पे छेद करके स्क्रू लगाना पड़ेगा दोस्तों। हम इसको छेद नहीं करेंगे, सही डायरेक्ट हम इसको ठोक देंगे तो ये अंदर चला जाएगा। थोड़ी सी होने के बाद हम इसको कस देंगे। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर एक स्क्रू लग गया। यहाँ पर बाकी 3 स्क्रू लगाएंगे। यहाँ पर एक, दोस्तों ये दूसरा भी टाइट हो गया। आप आते हैं तीसरे पे। दोस्तों इसको हम देख सकते हैं, तीनों ही स्क्रू को यहाँ पर टाइट कर लिया है। अब आते हैं इसको पीछे की पार्ट में। तो दोस्तों यहाँ पर इसको हम जब थोड़ी सी टान देंगे तो ये निकल आएगा। तो दोस्तों इसके लिए हम इसके अंदर को घुसा देंगे। थोड़ी वायर को हम अंदर तक घुसा देंगे दोस्तों, तो बाहर नहीं आएंगे। तो दोस्तों हमारा जो ये सोल्डरिंग आयरन है अब बन के तैयार हो गया है। आप आते हैं हम इसका टेस्टिंग में। दोस्तों हम इसको 220 वोल्ट एसी में देंगे। दोस्तों हम इसको 220 वोल्ट एसी में दे दिया है। हाँ दोस्तों, थोड़ी थोड़ी गर्म हो रही है। अब देखेंगे लाइव आपके सामने पूरे है।
हाँ दोस्तों, गर्म हो रही है। दोस्तों गर्म है, हमें थोड़ी टाइम लगेगा। इसका जो एलिमेंट है वो नया है ना। अगर दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी है तो जरूर एक सब्सक्राइब कर देना और एक जरूर लाइक करना। दोस्तों आप वीडियो तो कंप्लीट बात करते हो लेकिन इन सब्सक्राइब लाइक वगैरह नहीं करते हो। अब लगता है ये गर्म हो चुका है। अब देखते हैं हम इसको। ये देखिए दोस्तों, ये गर्म हो चुका है बिल्कुल। ये देखिए दोस्तों, आप देख सकते हैं दोस्तों, आपके सामने पूरा लाइव है। दोस्तों हम आपको कुछ वायर वगैरह सोल्डरिंग करके दिखाते हैं। अब दोस्तों सर्किट में इस वायर को सोल्ड करके हम देखेंगे। दोस्तों हम एक सर्किट ले लिया है, एक ब्लूटूथ का सर्किट। ये सर्किट खराब है इसलिए मैं इसको यूज कर रहा हूँ। किसी भी एक यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर सोल्डरिंग लगा हुआ है तो हम इसको और ज़्यादा सोल्डरिंग दे के, ये देखिए दोस्तों, देखिए दोस्तों कितना मस्त सोल्डरिंग हुआ है। हेलो दोस्तों, तो आपको वीडियो अच्छी लगी है तो जरूर एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना दोस्तों। आपके लिए दोस्तों मैं बहुत मेहनत करता हूँ। आप तो वीडियो वॉच करते हो लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते हो। सब्सक्राइब करने से तो आपको कुछ नहीं जाएगा ना। तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो पर।